जिसका नाम है लेमन ग्रास हर्ब कस्टर्ड स्पाइसी पैन फ्राइड चिकन सुप्रीम। नाम थोड़ा लंबा है, बनाने का बहुत ही इजी है, बहुत ही आसान रेसिपी है और खाने का तो बात ही छोड़िए, बहुत मज़ेदार बनेगा। लेमन ग्रास हर्ब कस्टर्ड स्पाइसी पैन फ्राइड चिकन सुप्रीम। ठीक है, तो सभी इंग्रेडिएंट वगैरह हमारा सभी यहाँ पे डन है। तो अभी मैं इसको मैरिनेशन करके दिखाता हूँ। सिंपल है, आपको घर में जो भी इंग्रेडिएंट वगैरह अवेलेबल मिलता है वो डालिए। मस्त आपका जो पसंदीदा इंग्रेडिएंट है, जो भी जैसा भी है, मस्त इंग्रेडिएंट डाल के सिंपल सा पैन में माइक्रो में जिधर भी ग्रिल करना है, जिधर भी फ्राई करना है मस्त बढ़िया। हाफ के जी का करीब ये है चिकन सुप्रीम है, चिकन टेंडरलियन सुप्रीम जो भी बोले, जो भी समझ में आता है। तो इसके लिए ये जो हमारा लेमन ग्रास है, ये लेमन ग्रास को मैं क्या कर दूँगा, लेमन ग्रास चॉप। फाइनली ये हमारा लेमन ग्रास भी फाइनल चॉप हो गया है। ठीक है, क्योंकि मुझे स्पाइसी फूड बहुत अच्छा लगता है, मैं स्पाइसी फूड का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। जो भी है ना, आप हर तरह का अलग अलग आदमी लोग का अलग अलग चॉइस रहता है। तो मैं बनाऊंगा स्पाइसी बनाऊंगा, क्योंकि मुझे खाना था, क्योंकि बनाने के बाद तो मेरे को ही खाना है, तो स्पाइसी बनाऊंगा। बाकी आपको जो भी आपका पसंदीदा है, जो भी जैसा भी बनाना है आप बनाइए। तो ये बनाने का भी बहुत ईजी है, खाने में भी बस मज़ा आएगा और स्नैक टाइम में ना बहुत ज़बरदस्त रहेगा। ये हमारा हाफ के जी के करीब चिकन सुप्रीम है। तो इस चिकन सुप्रीम को अभी क्या करेंगे, हम मैरिनेशन करेंगे। जिंजर गार्लिक पेस्ट एक देख सकते हैं, ये आ गया हमारा करीब 2 स्पून के करीब आ गया हमारा जिंजर गार्लिक का क्या लेमन ग्रास, ये देख सकते हैं चॉप लेमन ग्रास। ये आ गया हमारा चॉप लेमन ग्रास। ये हमारा है हर्ब कस्टर्ड। ठीक है, ड्राई हर्ब कस्टर्ड है, इसमें ऑर्गेनो, थेम, ऑर्गेनो, रोजमेरी, ब्लैक पेपर और बेसिल, जितना भी हमारा ड्राई हर्ब्स है वो सभी यहाँ पे क्रस्टेड है। मैंने रेडीमेड मंगाया था ये, और ये मैंने रेडीमेड मंगाया था, ये रेडीमेड मंगाया था। तो मैंने खुद ही थोड़ा क्रस्टेड मैंने किया हूँ, क्रस्टेड बना के थोड़ा क्रस्टेड फॉर्म में मैं लेके आया हूँ। ये सब रेडीमेड है। ठीक है, ये ड्राई मिक्स सेसनिंग मिक्स बोले या सेसनिंग बोले, जो भी बोले, ये हमारा ड्राई है, ड्राई क्रस्टेड हर्ब्स है पूरा, सभी तरह का हर्ब यहाँ पे है। तो ये आ गया हमारा क्रस्टेड हर्ब। ठीक है, ये आया हमारा क्रस्टेड हर्ब, ये मैंने डाल दिया क्रस्टेड हर्ब्स। ठीक है, मैंने डाल दिया करीब 10 से 2 टीस्पून के करीब गार्लिक पाउडर। ठीक है, गार्लिक पाउडर है तो डालना, नहीं तो ज़रूरी नहीं है। और ये आ गया हमारा थोड़ा ऑनियन पाउडर। स्पाइसी बनाऊंगा तो ये आ गया हमारा फाइन ग्रीन चिली चॉप। ठीक है, आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं चाहे तो नहीं डाल सकते हैं, ये आपका मर्जी है। उसके बाद में चिली फ्लेक्स। ठीक है, मैं डाल दूँगा 2 टीस्पून के करीब चिली फ्लेक्स। ये आ गया हमारा, भी हमारा अच्छा से हो गया मिक्सिंग, ये देख सकते हैं। ठीक है, सभी तरह का आ गया है। अभी हमारा यहाँ पे फाइनली क्या रह गया है, थोड़ा सा सॉल्ट। ठीक है, हमारा रह गया है डालने के लिए, थोड़ा सा मैं डाल देता हूँ सॉल्ट, ब्लैक पेपर, ये सभी तरह का हमारा यहाँ पे आ गया है, सभी तरह का इंग्रेडिएंट। चिली पाउडर, ठीक है, कलर चिली है, ये कलर चिली में डालूंगा, ये देख सकते हैं। कलर चिली मैं इसलिए डाल रहा हूँ कि यहाँ के कोई किसी तरह का मैं पाउडर यूज़ नहीं कर रहा हूँ। ठीक है, इसलिए मैं कलर चिली डाला हूँ। चाहे तो आप स्किप कर सकते हैं, ये मैं सिर्फ कलर शाइनिंग के लिए मैं डाला हूँ। अगर वो कलर चिली नहीं डालेंगे तो इसका जो कलर शाइनिंग जो है वो नहीं आएगा, क्योंकि फूड कलर यूज़ करना आई थिंक इतना हेल्दी चीज़ नहीं है। मुझे भी पर्सनली हमें फूड कलर यूज़ करने का मुझे मन नहीं करता है। जब बनाएंगे हम भले आपके सामने दिखाएंगे, खाएंगे तो हम ही खाएंगे ना, है ना। तो इसलिए हेल्दी आदत कभी भी डालना चाहिए, खा के इफेक्ट करता है अंदर जाके, तो वो चीज़ कभी खाना नहीं चाहिए। क्या करूँगा, थोड़ा सा ये आप देख सकते हैं, ज़्यादा नहीं, 1 स्टार इसलिए डाल रहा हूँ कि ताकि इसका जो मसाला जो है, इसका जो भी स्पाइसेस वेरिएंट वगैरह जो डाला है वो निकल ना जाए। ठीक है, ये सोच के मैं ये इसकी ये हमारा थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर, इसको थोड़ा आराम से मिलाना होगा, क्योंकि ये जो टेंडर चिकन है ये इतना सॉफ्ट होता है ना, पूछिए मत, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, सॉफ्टनेस होता है ना, ये देख सकते हैं। सभी तरह का हमारा इंग्रेडिएंट अभी हमारा डन हो गया है। ठीक है, ये मैरिनेशन हो गया है, ये देख सकते हैं, अच्छा से हमने इसको मैरिनेशन कर दिया है। तो अभी क्या करेंगे, मैं हाफ एन आवर के लिए इसको ऐसे ही छोड़ेंगे, आउटसाइड में छोड़ेंगे, क्योंकि इसका जो मैरिनेशन जो है अंदर तक भी जाना चाहिए, है ना। ये भी मैरिनेशन हो गया, काफ़ी देर से, हाफ एन आवर से ज़्यादा ही हो गया मैरिनेशन। तो अभी क्या रह गया, हमारा बारी रह गया पैन फ्राई करने का। बटर में बनाइए, जो भी आपका पसंदीदा ऑयल है उसमें बनाइए। ठीक है, तो और भी हर्ब क्रस्टेड, ठीक है, लेमन ग्रास हर्ब क्रस्टेड स्पाइसी चिकन सुप्रीम। ठीक है, बहुत मज़ेदार बनेगा, ये देख सकते हैं। देखने में तो चिकन सौते जैसे लग रहा है, बट एक्चुअली चिकन सौते नहीं है, ये देख सकते हैं। इसको अगर बटर में ग्रिल किया होता तो और भी मज़ेदार होता। खैर मैंने आज बटर नहीं लिया, बटर इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ, तो इसको कर देंगे थोड़ा सा सिंपल सा पलटी कर देंगे। ये देख, इतना इजी है ना, बहुत इजी है, इसलिए आज मैंने ये देखें। और पकने में बहुत फास्ट पक जाता है, बनाने में तो इतना इजी है ही है, प्लस से पकने में भी बहुत फास्ट पक जाता है। तो ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं, इतना बहुत सॉफ्ट होता है।
टेंडर लियन बोलता है ना, टेंडर लियन, मटन टेंडर लियन है ना, चिकन टेंडर लियन जो भी बोले, ये बहुत सॉफ्ट होता है, खाने में भी बहुत मज़ेदार बनेगा। जहाँ तक लगता है पक भी गया होगा, जरूरत नहीं है, बहुत जल्दी पक जाता है, सॉफ्टनेस भी बहुत ज़्यादा होता है और पक भी बहुत जल्दी जाता है, मस्त मज़ेदार बन जाएगा। हम थोड़ा सा डाल देंगे ऑयल, चाहे आप इसको बटर में ग्रिल कर सकते हैं और भी ज़्यादा टेस्ट एनहांस करना है तो बटर में ग्रिल कर सकते हैं। ये देख सकते हैं चिकन सौते का जैसे ही हो गया होना तो मस्त मज़ेदार। थोड़ा सा ऑयल मार देंगे ऊपर से, ये भी ऑलमोस्ट डन हो गया है और जल्दी पक जाता है, ज़्यादा पकाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो इतना सॉफ्ट होता है कि आप भी सोचेंगे यार इतना सॉफ्ट होता है क्या। ये भी हमारा ऑलमोस्ट हो गया है। अब देख सकते हैं जैसा मैंने बताया, इसको सिर्फ मैरिनेशन करने के लिए टाइम लगता है और ग्रिल भी बहुत जल्दी हो जाता है और खाने में भी सुपर टेस्ट रहता है। ठीक है, ये देख सकते हैं आपके सामने ये सब डन हो गया है। ये देखिए सभी, तो हम डालेंगे इसको इधर। ठीक है, मस्त देख सकते हैं, आप ही देख सकते हैं, मस्त मज़ेदार हो गया है, सुपर है ना, मस्त हो गया है। बारी रह गया है हॉट गार्लिक सॉस बनाने का। ठीक है, हॉट गार्लिक सॉस बनाने का भी बहुत सिंपल, बहुत इजी वे है, बहुत ही आसान है। इतना ना आसान है, सिर्फ हॉट गार्लिक बनाने के लिए सिर्फ थोड़ा सा चॉप गार्लिक, चॉप ऑनियन डाल भी सकते हैं, वो ऑप्शनल है, और टमाटर केचप और थोड़ा सा कौनी से हॉट गार्लिक सॉस। हॉट गार्लिक सॉस बनाएंगे, देखते रहे वीडियो। हॉट गार्लिक को ब्राउन करने के लिए डाला हूँ, ज़्यादा डालने की भी ज़रूरत नहीं है। ये आ गया ऑयल। ठीक है, इसके बाद में 2 टीस्पून के करीब ये आ गया हमारा, ये आया हमारा गार्लिक चॉप। इसको करें गार्लिक सॉस डिप बना रहे तो थोड़ा सा अच्छा से ब्राउन करना चाहिए। ब्राउन करेंगे तो ज़्यादा टेस्ट भी आ जाएगा, गार्लिक का जो स्मेलिंग है वो भी नहीं आएगा, स्मेल भी नहीं आएगा, साथ में टेस्ट तो बढ़ेगा ही। इसलिए थोड़ा इसको थोड़ा ज़्यादा देर भुनेंगे ब्राउन होने तक। चाहे तो डालिए, मत चाहिए तो मत डालिए, ओनली गार्लिक भी बनाए चलेगा, ऑनियन एंड गार्लिक। ये देख सकते हैं दोनों ब्राउन भी हो गया है, मस्त ब्राउन भी हो गया है। अभी क्या करेंगे, ये देखिए सिंपल सा क्या करने का, टमाटर का डाल देंगे, कुछ नहीं। ये देखिए हो गया हमारा हॉट गार्लिक सॉस, ये डाल दिया हमने हॉट गार्लिक सॉस। ये देख सकते हैं अच्छा कलर शाइनिंग आ गया है। तो ये हो गया हमारा हॉट गार्लिक सॉस। हॉट गार्लिक सॉस भी हमारे बन के डन हो गया है। फिर क्या करेंगे, इसको सजाएंगे यहाँ पे प्लेट में। ठीक है, प्लेट में सजाने के बाद में ठीक है क्रस्टेड लेमन ग्रास और क्रस्टेड चिकन सुप्रीम, ये देख सकते हैं बहुत मस्त मज़ेदार हो गया है और ये बहुत सॉफ्ट भी होता है बहुत, और खाने में बहुत मस्त मज़ा भी आता है और बनाने में बहुत इजी होता है, जल्दी बन जाता है। थोड़ा सा इसको मैरिनेशन करने में टाइम लगेगा, नहीं तो बहुत मस्त हो जाता है दिन के टाइम में, या जल्दी स्नैक बनाना है और बहुत। ये हमारा ये भी डन हो गया है। तो सब क्रस्टेड जो हॉट गार्लिक सॉस बनाया था, ठीक है, इसके साथ में सर्व के लिए मैं हॉट गार्लिक के साथ में स्पाइसी है, साथ में खट्टा मीठा भी होना ज़रूरी है, उसका कॉम्बिनेशन होता है करके मैंने हॉट गार्लिक चूज़ किया हूँ। बाकी आप जो भी बनाइए, स्पाइसी बनाइए, मिंट बनाइए, कोरिएंडर का चटनी बनाइए, है ना, चाहे तो आप माया वगैरह यूज़ करिए, जो भी आपको इजी लगता हो आप उसके साथ में बनाइए, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमारा अभी सभी डन हो गया, आप देख सकते हैं। हम ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा, ये आ गया हमारा, और थोड़ा सा मारेंगे हर्ब क्रस्टेड, ये आ गया हमारा ड्राई हर्ब क्रस्टेड है, क्रस्टेड, ये हो गया हमारा डन। ठीक है, फिर इसको खा के, हॉट गार्लिक सॉस साथ में है तो आप जिसके साथ में अच्छा लगता उसके साथ में खाइए। ठीक है, फिर अभी दिखाएंगे इसका क्या है। सो हमारा ये सब कुछ फाइनली डन हो चुका है, 1 बाय 1 सभी हमारा फाइनली डन हो गया है। 1 बाय 1 स्टेप आप देख लिए होंगे। हमारी रह गया टेस्ट करने का कि एक्चुअल में बना कैसा है। ये आ गया हमारा चिकन सुप्रीम, चिकन टेंडर लियन जो भी बोले, ठीक है, और ये आ गया हमारा हॉट गार्लिक सॉस। ठीक है, देख सकते हैं हॉट गार्लिक सॉस हमारा मैंने बना के ये हो गया हमारा चिकन सुप्रीम। ठीक है, देखने में भी बहुत मज़ेदार दिख रहा है, टेस्ट करेंगे। ये हो गया हमारा हॉट गार्लिक सॉस। मैंने हॉट गार्लिक इसलिए चूज़ किया हूँ, ये स्पाइसी है, स्पाइसी में बनाया हूँ तो खट्टा मीठा स्पाइसी का जो कॉम्बिनेशन अच्छा हो जाएगा बोल के मैंने हॉट गार्लिक सॉस चूज़ किया हूँ स्पेशली। आपको जो भी सॉस के साथ में खाना है खाइए, जो भी आपका पसंदीदा सॉस चटनी जो भी बनाना है बनाइए, है ना, जो भी आपका फेवरेट सॉस है। तो आप चाहे तो इसको फिर क्रंची फ्राई में भी बना सकते हैं, क्रिस्पी फ्राई, क्रंची फ्राई जो भी बनाना है बना सकते हैं, इसका बहुत सारा बनेगा। लेमन ग्रास का भी टेस्ट है, हाफ का भी इसमें बहुत मज़ेदार बन गया है। ठीक है, आप देख सकते हैं, देखिए सुपर टेस्ट बन गया है। आप भी बना के ट्राई करिए, आपका भी सपोर्ट चाहिए हमें। ठीक है, ये सब आपके सामने प्रेजेंट करने के लिए, लेके आने के लिए हमको भी बहुत सारा एफर्ट लगता ही है, आपको पता ही होगा। जब ये चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपका प्यार हमें बहुत ज़रूरी है। देखते हैं मस्त मज़ेदार हो गया, सुपर टेस्ट हो गया है, देख सकते हैं स्पाइसी, खट्टा मीठा सभी तरह का कॉम्बिनेशन है और चिकन टेंडर है, ये टेंडर लियन
सुप्रीम जो भी बोले, ये बहुत सॉफ्ट होता है, खाने में भी बहुत मस्त सॉफ्ट होता है, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगता है खाने में। चिकन सते भी बनाएंगे, चिकन सते भी इसी से बनता है, उसको भी बनाएंगे। लाइक और सब्सक्राइब करना है बस, ठीक है। और तो बहुत कुछ लेके आएंगे, क्योंकि हम इसलिए ही है यूट्यूब में आए हैं। वीडियो अच्छा है बुरा है जो भी है, आपका जो मन में आता है कमेंट करना मत भूलिएगा। फिर ऐसे ही मज़ेदार और नए नए कंटेंट, मज़ेदार वीडियो और अच्छा फूड एक्सपेरिमेंट और नया फूड के ऊपर एक नया फूड एक्सपेरिमेंट, नया रेसिपी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना और अपना परिवार का ख्याल करिए, जहाँ भी रहिए खुश रहिए, सही सलामत। सबका वीडियो देख के एंजॉयमेंट करिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपना परिवार का ख्याल करिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।